सुबह के बज गए हैं 5 और हम निकले हैं सफारी के लिए और हम जा रहे हैं झलाना लेपर्ड्स देखने के लिए। तो ये बहुत रेयर साइटिंग होती है। वी आर नॉट श्योर लेपर्ड्स दिखने वाले हैं भी या नहीं, बट वी आर ऑन आवर वे एंड वी आर गोइंग टू ट्राई टू सी लेपर्ड्स टुडे। और हम सफारी में जा रहे हैं आज। लड़का जो बैठा है ये वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफी, लेट्स गो। ये एक नीलगा है, नीलगा खत्म कर दिया, बिल्कुल खत्म कर दिया, कुछ नहीं है इसमें। हम होप कर रहे थे कि यहाँ एक किल पड़ा हुआ है तो लेपर्ड यहाँ पर आके खाने को आएगा, पर ऑलमोस्ट खत्म हो गया है। तो अभी दूसरी जगह ढूंढेंगे। सारे फोटोग्राफर्स रेडी है अपने सारे क्या बोल सकते हैं हथियार के साथ। यहाँ पे इनको बंदूक के भी बोला जाता है। बंदूकों के साथ, ऐसे बंदूक भी बोली जाती है। Are you guys excited? Yes, तो रोज भी आते हैं। हाँ, ये लोग रोज आते हैं यहाँ पर। यार आज तो बढ़िया दिख रहा है। बस तुम लोग टेंशन मत लो, अगर मुझे कुछ दिखे सबसे पहले तुम लोगों को बताऊंगी। बस थैंक यू, आपका ये उपकार जिंदगी भर याद रहेगा मुझे। यहाँ के जो लेपर्ड्स हैं, आपने उनके लिए कोई नाम रखे? हाँ, सारे नाम हैं, सारे लेपर्ड्स के नाम है। मैंने तो मस्ती में पूछा था। कभी कभी लगता है कि आप उन्हीं भगवान है। क्या नाम है? जिस इलाके में जो लेपर्ड दिखता है ना, हाँ। उस इलाके के हिसाब से उसका नाम दिया हुआ है। जैसे इधर माइनिंग है, अच्छा, तो इधर को टाइम पहले कहेगी माइनिंग होती थी, पत्थर निकलता था, तो उस इलाके का नाम रखा है। वहाँ एक फीमेल मिलती है, फीमेल। अच्छा, उस फीमेल का नाम है मिसेस खान। मिसेस खान। यस। ओह नाइस। माइंस को हिंदी में खान बोलते हैं, तो उसका नाम मिसेस खान। ओह या माइंस को खान। ओह, मेक सेंस। Hi guys, so omega-3 fatty acids are extremely important for a very good health, but unfortunately we don't get enough of it in our regular diet, which is why we need to supplement it. Now these products have a lot of benefits, but I'm going to mention a few of them to you. We do so much to have good skin and good hair, but one thing that improves your skin and hair substantially is omega-3 fish oil. Because it keeps your skin hydrated, it also prevents hyperpigmentation, it also prevents early aging of the skin and melasma. So omega-3 fish oil also helps you with your hair, and by that I don't just mean it helps you with your hair loss or hair breakage. I mean it also encourages healthy and lush hair, and also the growth of new hair. The fatty acids in omega-3 reduce inflammation and nourishes your hair follicles, improving your hair growth and your overall hair health. Additionally, it also helps you with your anxiety and your depression. A lot of times you feel anxious and a little depressed, and it could be because of lack of fatty acids. The fatty acids present in omega-3s is extremely important for your mental health. And it being anti-inflammatory also helps with your joint and heart health. Our brain needs the fatty acids that are present in omega-3s for its proper functioning. The Enveda omega-3 fish oil is manufactured in a GMP approved facility, and it is extremely reasonable. A bottle is only 340 rupees with 60 soft gels. There are more than 15,000 reviews with 4+ ratings on Amazon and Flipkart for this product. It's a non-vegetarian product since omega-3 is extracted from fish oil, and I have the purchase link in my description, so go ahead and purchase it. पूरा वीडियो में पूरे सॉलिड है, पूरा डेवलप किया है। Wow. पहली बार ऐसा है कि हमने डेवलप किया है। टोटल यहाँ 42 लेपर्ड है। 42 leopards. 42 है, जिसमें करीब 12 के आसपास का वही 12 कब से? हाँ, 1.5 महीने से लेके मतलब बच्चे 6 महीने तक का वही। Oh, so cute. कपाली जो फीमेल्स हैं वो मिसेस खान, जिसके 3 हैं,
अच्छा। मेल की फीमेल है, उसको 6 महीने के बच्चे हो गए, उसके तीन कब है। हाँ। इसके अलावा फ्लोरा है, तो शाम को फ्लोरा। स्टार्टिंग हुई है उसके 1-1.5 महीने के कब है। अच्छा समझ गए। बिगेस्ट एंटीलोप्स इन एशिया। एंटीलोप्स मतलब? एंटीलोप का डेफिनेशन ये है कि है ना, जो 4 पैरों वाले जानवर है और वो घास में खाते हैं। वाइल्ड में रहते हैं ओ एंटीलोप्स मतलब जो 4 पैरों वाले जानवर है और जो घास। वाओ, मुझे ये भी नहीं पता था यार। टू गुड, वेरी गुड, थैंक यू। पीकॉक आ गया रास्ते में। नहीं पीहन थी। पत्ता आ रहा है क्या? हाँ, पता तो आएगा ही। यहाँ पर एक लेपर्ड की स्पॉटिंग हुई थी वैसे, पर वो दीवार पे सो रहा है तो इसलिए वीडियो पे आ नहीं रहा है। तो हम लोग बहुत टाइम रुकने के बाद यहाँ से वापस जा रहे हैं और देख रहे हैं कहीं से ज़्यादा क्लियरली दिखता है क्या। माय गॉड। ये नहीं पता वो चल रहा है, वो चल रहा है, चल रहा है, वो इलीगल पानी पानी जा रहा है, फॉलो करते हैं। क्रेजी। ओह माय गॉड, वाओ, ओह माय गॉड। Oh my god! सीपी में रोके रखना। अरे यार Oh my god, he's looking at us. वो बैठ के चिल कर रहे हैं वहाँ पर। भाग जाएगा वो। Excited or what? Very excited. You can see the leopard over there. Yeah. Everybody is going crazy. सारे वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर्स पागल हो गए, पागल। हाई लेवल है ना, हाई लेवल है। वाह, यार गाड़ी चला लें तो आप। ओह माय गॉड। मैं ले लूंगा, नहीं तो वो मैडम है बेटा, आ जाएगा पानी की बोतल में। तू पहले जो छोड़ देगा वहाँ तो लेंगे ना। वाह, अपने एकदम सामने है। वाह, आ गया। ओ माय गणपति बप्पा। मंगी तो कब आना। हाँ, वो देखो बैठा हुआ है। So cute. How beautiful. How beautiful. तो बेसिकली हम यहाँ पे बर्ड्स की आवाज़ सुन के या मंकीज़ की आवाज़ सुन के या नीलगाय की आवाज़ सुन के पता लगाते हैं कि यहाँ पर स्पॉटिंग होगी या नहीं, क्योंकि सब कॉल लगाते हैं, राइट? यस।
अलार्मिंग कॉल्स हैं सारी, जो भी मतलब वैसे हम लेपर्ड स्पॉट कर पाते हैं। हाँ बट ये हमेशा ट्रू नहीं होती, क्योंकि कई और एनिमल्स को देखकर भी कॉल कर देते हैं, स्नेक्स, मॉनिटर लिजर्ड्स एंड इसको देख के भी कॉल करता है मतलब ये स्क्विरल्स और मंकी। तो चांस की बात है कि मतलब अगर स्क्विरल्स देख लेती है तो फिर यूजुअली कॉल करती है, तो उससे ट्राई करते हैं कैच करने। और कभी कभार क्या होता है कि बहुत ज़्यादा क्लोज होता है तो उनकी कॉल भी काफ़ी इंटेंसिटी भी बढ़ जाती है बहुत ज़्यादा। हाँ एकदम बिल्कुल पास आ गया ना तो बहुत ही ज़्यादा तेज कॉल करने लग जाते हैं। जैसे हाँ मोर है वो उड़ते हुए कॉल करता है, फ्लाइटिंग कॉल वगैरह उसको बोलते हैं। अच्छा, बहुत नई चीजें सीख रही हूँ मैं आज। बहुत स्ट्रॉन्ग कॉल है ना, बहुत स्ट्रॉन्ग कॉल है ना। स्क्विरल की कॉल ज़्यादातर तो लेपर्ड के लिए भी होती है, बजट के लिए भी होती है, स्नेक के लिए होती है। अच्छा, आपको बताती हूँ, दिखता है तो। चुप यार रोहित। पीछे रोकना था, बस अब यही रोकना, यही रोकना। बोलो मत यार तुम। रोहन वीडियो बना, रोहन ये सब जगह जाता है वीडियो। तो म्यूट कर देना यार अब। हमारी सफारी हो चुकी है सुनो कितनी देर बाकी है? और कितनी अच्छी साइटिंग हुई थी। टू गुड, टू गुड, टू गुड। थैंक यू सो मच, थैंक यू। एक बार अच्छी मेमोरी रहेगी मेरी। तो आज मेरी आज की सफारी हो गई है और मुझे लगता है कि हमारे 2 घंटे की सफारी में हार्डली कुछ लाइक आधा घंटा लेपर्ड हमारे साथ नहीं था, वरना 1.5 घंटे से हमारे साथ ही था। सब हम लोग बहुत चिल किया हमने, और ये बहुत रेयर होता है। हमने मंगूस भी देखा है, ब्लैक टेल मंगूस, करेक्ट, जो वो भी बहुत रेयर है। एंड आई थिंक इट वाज अ ग्रेट एक्सपीरियंस फॉर समबडी हुज कम हियर फॉर द फर्स्ट टाइम। मुझे लगता है आई गॉट वेरी लकी, इट वाज सो मच फन। अगर आपको मेरा जयपुर का ब्लॉग अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब एंड प्रेस द बेल आइकन। बाय।